धूप भरे समुंदर में एक बड़ा क्रूज शिप समंदर की लहरों पर चल रहा है। कपल्स डेक पर आराम कर रहे हैं। अचानक पानी से बुलबुले निकलने लगते हैं। लोग रेलिंग के पास जाकर झांकते हैं। पानी का रंग बदलने लगता है। नीचे कुछ बहुत बड़ा हिल रहा है। एक विशाल सुनहरी परछाई सतह के करीब आ रही है। एक बेहद बड़ी गोल्डफिश पानी से बाहर निकलती है। उसकी चमक धूप में और भी तेज दिखाई देती है। शिप हिलने लगता है। उसकी पूंछ की एक जबरदस्त लहर से लोग गिर पड़ते हैं। गोल्डफिश अपना मुंह खोलती है और एक ही झपट्टे में शिप का अगला हिस्सा निगल जाती है।